पत्रकार हूं। सामाजिक और आर्थिक विषमताओं के अध्ययन में मेरी गहरी रुचि है। अक्सर मेरे मन में भारत के ग्रामीण विकास को लेकर सवाल उभरते हैं और मैं ग्रामीण भारत के लंबे सफर पर निकल जाता हूं। मेरा यह सफर आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद से शुरू हो रहा है। तारीख के पन्नों में बसा यह शहर आधुनिक भारत के विकास की कहानी बताता है। शहर आधुनिक से आधुनिकतम होते चले जा रहे हैं, मगर इन शहरों के चारों ओर के ग्रामीण विस्तार की तरक्की पर सवालिया निशान है। अधिकार है, अधिकारी, जनप्रतिनिधि, पंचायती राज, मगर फिर भी ग्रामीण भारत के स्थायी और समावेशी विकास को हासिल करना बाकी है। हमारा लोकतंत्र अधिकारों के प्रवाह को तो सुनिश्चित करता है, मगर फिर भी भेदभाव, शोषण, उत्पीड़न अब भी बाकी है। मेरी कलम है, मेरा कैमरा है। शहरों और गांवों के बीच विकास की खाई को पाटने के सार्थक कदमों के दृश्य अक्स आप तक पहुंचाना चाहता हूं। सरकारी स्कीमों का लाभ जरूरतमंद को पहुंचे, इसके लिए कई प्रयोग और कई प्रयास हो रहे हैं। ऐसे प्रयोग क्या हैं? क्या ये प्रयास सफल हैं? इसके लिए मैंने आंध्र प्रदेश को चुना और सफर का आगाज AMR आंध्र प्रदेश एकेडमी ऑफ रूरल डेवलपमेंट हैदराबाद में कमिश्नर कृष्णा चंद्र मौली के साथ मुलाकात से की। क्या कुछ हो रहा है, किस तरह से वो जो तब्दीलियां हैं वो आ रही हैं? मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट इनकी फ्लैगशिप प्रोग्राम्स को इंप्लीमेंट करने के लिए जो अभी हो रहा है, इससे ज्यादा असर पड़ने के लिए ये कॉन्सेप्ट को शुरू किया है भारत निर्माण वॉलंटियर्स। दिस इज एन यंग ग्रुप ऑफ men and women of the same village working for that community. The quality of life is improving so much in these villages because of these people. वो आप जाके देखना है, जरूर जाके देखना है। और when you go and see, you will understand how these changes occurred, and this is a very important change which is also sustaining in Andhra Pradesh. मैं अध्यापकों, अधिकारियों से मिलकर इस लैब टू लैंड प्रयोग के विषय में और जानकारी हासिल करना चाहता था। Totally, we have trained 1748 Bharat Nirman volunteers in a park, and during those 3 days training program, we have given training program like personality development and knowledge about various welfare and development programs sponsored by the Government of India and Government of Andhra Pradesh. The main role of the Bharat Nirman volunteers is identifying the problems at the community level. Bharat Nirman volunteers are not alien persons. They are from their own village. They are part of the Grama Sabha. मेरी समझ में कुछ आ रहा था। भारत निर्माण स्वयं सेवकों के तौर पर युवा लोगों को यहां उन सभी कार्यक्रमों का प्रशिक्षण दिया गया है जिनका असर उनके जीवन पर पड़ता है। BNV समुदायों की सामूहिक भागीदारी सुनिश्चित करती है ताकि सरकारी कार्यक्रमों का लाभ जन जन तक पहुंचे। हमारा कारवां जिला करीमनगर की तरफ चल पड़ा। हमारी मंजिल रामचंद्रापुर गांव था। ये इलाका तेलंगाना कहलाता है। यहां मेरी मुलाकात भूतपूर्व सरपंच भानु प्रताप और अन्य गांव वालों से हुई। मैं भानु प्रताप से मिलकर खुश था। हमारा ये समूह ग्राम पंचायत की तरफ चल पड़ा। रामचंद्रापुर छोटा मगर खूबसूरत गांव है। इस गांव में 470 घर और 511 परिवार हैं। ये गांव
कोहेड़ा मंडल में आता है। मैं गांव वालों से मिलकर प्रसन्न था, मगर मैं भारत निर्माण स्वयं सेवकों की कार्यशैली देखकर इस नए प्रयोग की सफलता का अनुमान लेना चाह रहा था। ये मौका जल्दी ही मेरे हाथ आ गया। भानु प्रताप और सुरेंद्र ने मुझे बताया कि आज रात ग्राम सभा सदस्यों और भारत निर्माण वॉलंटियर के बीच एक बैठक तय हुई है। यहां गांव की कुछ महत्वपूर्ण समस्याओं पर चर्चा की जाएगी। चौपाल में हमारे युवा बीएनबी सदस्य और ग्राम सभा प्रतिनिधि आमने सामने बैठे थे। चर्चा जोर पर थी। महिला बीएनबी सदस्यों की भागीदारी काफी हौसलाजनक थी। भारत निर्माण स्वयं सेवकों की युवा शक्ति जागरूक और एकजुट लगी। बीएनबी सदस्यों ने इस अवसर को लोक रंग से सराबोर कर दिया। मैं गांव रामचंद्रपुर के हर एक भारत निर्माण वॉलंटियर से मिलना चाह रहा था, मगर इसके लिए मुझे सुबह का इंतजार था। रामचंद्रपुर में एक नए दिन की शुरुआत। घर के रोजमर्रा के कार्य निपटाकर बीएनबी सदस्य साथियों की एक नई मुहिम की शुरुआत। अनिल, श्रीलता, मेनका वेंकटाचार्य, सारिका व अन्य बीएनबी साथी एक नई सोच, उत्साह और शक्ति के साथ गांव के नए निर्माण और भारत निर्माण के लिए तत्पर। भारत निर्माण सेवक कार्यक्रम के उद्देश्यों में सरकारी कार्यक्रमों के स्टेक होल्डर ग्रामीण परिवारों के साथ घनिष्ठ संबंध जोड़ना बहुत आवश्यक है, ताकि सरकारी कार्यक्रमों और उनके लाभ प्राप्त करने संबंधी प्रक्रियाओं के बारे में जागरूकता पैदा की जा सके। रमेश और जयलक्ष्मी ने इस परिवार को अपनाया है। అదే ప్రతి నెల మీరే తీసుకుంటున్నారా? మీకు పెన్షన్ వస్తున్నాయా? మొన్న ఇక్కడ ఆఫీస్ దగ్గర ఆధార్ కార్డు దిగిరా? बीएनबी सदस्य गांव के निर्धन परिवारों के पास अक्सर आते हैं, ताकि सरकारी कार्यक्रमों का लाभ शीघ्र मिल सके। అదే స్కూల్కి వెళ్తున్నారా మరి? వెళ్తాను. పెద్ద అబ్బాయి ఏం చదువుతాడు? 10th. रामचंद्रपुर का सरकारी स्कूल। నా తల్లిదండ్రులను ఉపాధ్యాయులను పెద్దలందరినీ గౌరవిస్తానని। भारत निर्माण स्वयं सेवकों को इस स्कूल से खासा लगाव है। इनकी शिक्षा की शुरुआत यहीं से हुई। इन बच्चों में वो अपना बचपन देखते हैं। बच्चे समाज की नींव है। इस नींव को मजबूत किया जाए, इसके लिए बाल विकास आवश्यक है। అలాంటి వచ్చి మీరు రోజు ప్రతిరోజు సాయంత్రం పూట రాండి చదువుకొని మీ తల్లిదండ్రులు కూడా చదువు నేర్పండి। మా సహాయం కూడా మీకు ఇస్తాం। మీరు వాళ్ళు వినకపోతే మమ్మల్ని కూడా నేర్పిస్తారా? మీరు తలస్నానం చేసి పరిశుభ్రంగా తలస్నానం చేసి ఇంట్లో పెట్టుకొని మంచిగా చూసుకొని మీ బుక్స్ అవన్నీ సర్దుకొని మీరు పరిశుభ్రంగా స్కూల్కు సార్కు తెల్లవారి మంచిగా। वेंकटाचार्य, मेनका, रामिया व अन्य सदस्य बच्चों को अच्छे विचार दें, उनमें नेतृत्व की भावना को विकसित करने के प्रति वचनबद्ध है।
ये बहुत अच्छा है अनिल कि मैं आप लोगों के, मैंने कहा आपके साथ मैं आ रहा हूँ। तो आप कैसे समझाते हैं? हाउ डू यू भारत निर्माण वॉलंटियर अनिल और मेनका के साथ मैं भी रामचंद्रापुर गांव के एक परिवार से मिलने जा पहुंचा। मैं दिल्ली से आया हूँ और ये भारत निर्माण वॉलंटियर्स, आप हिंदी समझते हैं? थोड़ा किस तरह से ये जो वॉलंटियर हैं वो आप तक पहुँचते हैं और आपसे पूछते हैं क्या क्या बातें होती हैं? सामाजिक दृष्टि से जागरूक नागरिकों को राष्ट्र निर्माण संबंधी कार्यकलापों में भाग लेने के लिए तैयार रहना, यह भी इस कार्यक्रम का अहम हिस्सा है। हमने अपने कैमरे में कई अक्स उतार लिए जो रामचंद्रापुर गांव के बदलते रूप में भारत निर्माण स्वयंसेवकों के अथक प्रयासों की कहानी सजीव कर देते हैं। వాళ్ళ పనులందు వాళ్ళు చేసుకునేవాళ్ళు. కానీ ఈ రోజు భారత్ నిర్మాణ వాలంటీర్స్ కార్యక్రమం చేపట్టిన తర్వాత అపార్ట్లో వాళ్ళకు 3 రోజుల పాటు శిక్షణ ఇవ్వడం జరిగింది. ఆ శిక్షణ తీసుకున్న తర్వాత వ్యక్తిత్వ వికాసం కానీ వివిధ ప్రభుత్వ స్కీముల యొక్క వినియోగము, ఎన్ని స్కీమ్స్ ఉన్నాయి, ఏ విధంగా ఉపయోగించుకోవాలనే విషయంలో వాళ్ళకు ట్రైనింగ్ ఇవ్వడం జరిగింది. సో తద్వారా వాళ్ళు వచ్చిన తర్వాత గ్రామంలో వివిధ కార్యక్రమాలను సర్వే చేపట్టడము, ప్రజలకు అవగాహన కల్పించడము, వాటర్ సప్లై కానీ, శానిటేషన్లు కానీ, ఎలక్ట్రిసిటీ విషయంలో కానీ, పారిశుద్ధ్య విషయంలో కానీ చక్కటి పాత్ర పోషిస్తూ గ్రామం అన్ని రకాల అభివృద్ధి చేయడానికి గ్రామ పంచాయతీకి మంచి సహకారం అందిస్తున్నారు. अब बारी थी रामचंद्रापुर के भारत निर्माण सेवक मित्रों से विदाई की। इस थोड़े से समय में हम सब बहुत करीब आ गए। मैं उनकी सोच और भविष्य के इरादों को सुनकर हतप्रभ था। वो अब अनजाने न थे। उनका ये आत्मविश्वास कि वो भारत निर्माण स्वयंसेवियों के राष्ट्रीय परिवार में शामिल हैं, उनकी शक्ति का परिचय दे रहा था। करीमनगर से 20 किलोमीटर पश्चिम की ओर हमारा दूसरा पड़ाव था। गांव देसाई पेट, मंडल चोपडंडी। इस गांव में हमारा स्वागत हुआ भारत निर्माण सेवकों द्वारा निकाले गए जन जागरण अभियान से। सुदाला श्रीनिवास और भद्रेशम के नेतृत्व में देसाई पेट गांव के भारत निर्माण सेवकों ने गांव में मद्य निषेध लागू करने का बीड़ा उठाया है। इस जन जागरण रैली में काडोला लावण्य और काडुल श्रीशा व अन्य महिला भारतीय निर्माण सेवकों ने पूरे उत्साह के साथ गांव को नशे से मुक्त कराने का निश्चय किया है। मैं देसाई पेट के पंचायत घर में सरपंच एम भद्रेशम व अन्य गांव वालों से मिलकर बेहद खुश था। कृषि प्रधान चोपडंडी मंडल में देसाई पेट गांव अपनी अलग पहचान रखता है। भारत निर्माण सेवक दल की युवा शक्ति, विकास की ये सामूहिक भागीदारी ग्राम सभा को सशक्त बना रही है। देसाई पेट की बहुत सारी उपलब्धियों में एक अध्याय और जुड़ गया है। गांव में साफ सफाई रखने की जिम्मेदारी अब सबकी है। सबसे बड़ी जिम्मेदारी तो जंगली रास्ते को साफ करने की थी, जिसे हमारे बीएनबी साथी बखूबी निभाने में सफल रहे। నా పేరు వెంకటరమణ. నేను హైదరాబాద్ రాజేంద్ర నగర్కి వెళ్ళి ఆపాటి నుంచి బీఎన్వి ట్రైనింగ్ తీసుకున్నాను. అక్కడ చెప్పిన ప్రకారంగా ఇక్కడ గ్రామంలోకి వచ్చి వివిధ కమిటీలు వేసి, కమిటీల ద్వారా ప్రజలను చైతన్యవంతులు చేసి గ్రామ అభివృద్ధిలో వాళ్ళను పాలు పంచుకునేటట్టు చేశాము. गांव की सड़कों की मरम्मत भी अब ठीक से और लगातार हो रही है। ओडनाला महिपाल और मुदुगंती सुरेश
व अन्य साथियों ने गांव की बिजली व्यवस्था को सुधारने और अच्छे रखरखाव की जिम्मेदारी ली है। వచ్చిన తర్వాత కరెంట్ స్తంభాలు లాంటివి అన్ని పడిపోవడం జరిగింది. వాటిని సరిచేశాము. మరియు డ్రైనేజ్ లాంటివి అవి చెదారం లాంటివి సాఫ్ చేయడం జరిగింది. देसाईपेट गांव में वेंकट रमन्ना और बाकी बीएनबी साथियों की मदद से एक खाद कोऑपरेटिव भी बड़ी सफलता से चल रहा है। जो रोशनी की किरण इन युवा साथियों के जीवन में एक पहचान और प्रकाश लेकर आई है, वो इसे बुजुर्गों और बच्चों में बांटना चाहते हैं ताकि आत्मविश्वास के नए आयाम स्थापित हो सके। परिवार के निरक्षर सदस्यों को शिक्षण सामग्री उपलब्ध कराने, पढ़ाई छोड़ने वाले बच्चों को पुनः विद्यालय भेजने और सभी को साक्षर बनाने का प्रयास हमारे बीएनबी साथी पूरी तल्लीनता के साथ कर रहे हैं। మా ఊరిలో వాళ్ళందరి దగ్గరికి వెళ్ళి శిక్షణ గురించి చెప్పాము. మా ఊరి మహిళలందరినీ శిక్షణ తీసుకున్నందుకు మేము అందరం బాగా గర్వపడుతున్నాము. भूतपूर्व सरपंच एम भद्रेशम भारत निर्माण सेवकों की भागीदारी से बहुत खुश हैं। భారత్ నిర్మాణ్ వాలంటీర్స్ యొక్క ఉత్సాహంతో మరి ఈ గ్రామం ప్రగతి పథం దిశగా చాలా స్పీడ్గా వెళ్తుంది. మరి ఈ గ్రామం ఇంకా ముందుగా వెళ్తుందని నేను ఆశిస్తున్నాను. అన్ని రంగాల్లో విద్య, వైద్యం, తర్వాత ఇటువంటి గేమ్స్ లో ఈ గ్రామం ముందుంది. अब बारी थी विदाई की। रमन्ना महिपाल, सुरेश, बहन लावण्या, श्रीशा और बाकी भारत निर्माण वॉलंटियर्स का आत्मविश्वास, दृढ़ संकल्प, इच्छा शक्ति और प्रण देखकर मैं आत्मविभोर हो गया। लोकतंत्र का आदर्श नमूना मेरे सामने था। सामूहिक शक्ति का उपयोग लोगों की भलाई और तरक्की के लिए हो रहा है। इन सब की छवि पंचायत, लाइन विभागों और सरकार में बहुत सराही जा रही है। यात्रा का अगला पड़ाव रायलसीमा आंध्र का वो भाग था जिसके लिए हम सबको हवाई यात्रा से पुण्य पावन भगवान वेंकटेश की भूमि तिरुपति बालाजी पहुंचना था। हमारी यात्रा की मंजिल जिला चित्तूर का कोट्टाला गांव था। ये इलाका आंध्र का पूर्वी घाट भी कहलाता है। अब ये रायलसीमा में चित्तूर जिला है। चित्तूर जिला में ये इसका नाम है चंद्रगिरी। इधर तो राजा का बहुत बड़ा किला है। हमारा ड्राइवर राशिद एक दिलचस्प इंसान है जो हमें इलाके के इतिहास से अवगत कराता रहा। ये तो बहुत से आते और जाते ही पुराने जमाने से ऐसे ही पूरे है। इधर ज्यादा टेम्पल्स रहते हैं और इधर 40 किलोमीटर में श्रीकाళहस्ती एक शिव टेम्पल भी है इधर। मगर मैं वर्तमान के भारत निर्माण के युवा कर्णधारों से मिलने के लिए आतुर था। हमारा स्वागत कोट्टाला गांव की चौपाल में अधिकतर महिला भारत निर्माण स्वयं सेविकाओं ने किया। गांव यही है। अच्छा, तो मैं यहाँ भारत निर्माण वॉलंटियर्स के बारे में सुना कि यहाँ पर काफी अच्छा काम हो रहा है। तो कहाँ मिलेंगे वो सब लोग? तो मुझे ले चलेंगे?
समूह मुख्य बीएनबी सेविका सुधा से मिला। बाद में सुधा और अन्य साथियों ने पूर्वी घाट की तलहटी में बसे इस खूबसूरत गांव कोटाला से मेरा परिचय करवाया। पूर्वी घाट के इस इलाके में सघन वन नहीं है, इसलिए भारत निर्माण सेवकों ने गांव और उसके आसपास वृक्षारोपण का अभियान चलाया है। यह दृश्य बड़ा भावुक था। बीएनबी मित्रों के प्रयासों से गांव के बड़े बूढ़े बच्चे सभी इस अभियान में शामिल हैं। जीवन का जीवन को विस्तार। कोटाला में बीएनबी सदस्यों ने प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन और पर्यावरण के रखरखाव के लिए वृक्षारोपण का ये बड़ा अभियान छेड़ा है। ఇప్పుడు మా భారత నిర్మాణ వాలంటీర్లు వచ్చిన తర్వాత స్వచ్ఛందంగా మేము గ్రామస్తుల దగ్గరికి వెళ్ళి మేము ఇప్పటివరకు 23 కార్యక్రమాలు మేము స్వచ్ఛందంగా చేయడం జరిగింది. అలాగే గ్రామస్తులందరినీ కూడా మా భారత నిర్మాణ వాలంటీర్లకి ఇన్వాల్వ్ చేశాం. ఏ గొడవలు ఏ పొలిటికల్ రాజకీయాలతో అతీతంగా మా భారత నిర్మాణ వాలంటీర్లే ప్రతి పనిలోనూ ఇన్వాల్వ్ అయి అధికారుల దగ్గర కూడా మా భారత నిర్మాణ వాలంటీర్లు వెళ్ళి ఏ కార్యక్రమాన్నైనా మేము ఒక యూనిటీగా వెళ్ళి మేము సాధించుకొస్తున్నాం. कोटाला में आपसी सहमति से निर्णय लिए जाते हैं। अक्सर बीएनबी सेवकों, ग्राम पंचायत सदस्यों और गांव वालों के बीच बैठकें होती हैं, जहां लोगों की सहभागिता और सेवा सुपुर्दगी से समस्याओं का निदान किया जाता है। क्योंकि कोटाला मुख्य सड़क से हटकर है, जहां बस सेवा का न होना गांव के लिए एक बड़ी समस्या थी। बीएनबी सेवकों ने बैठक में फैसला ले गांव में बस लाने का अभियान छेड़ दिया। आखिर वो दिन आ ही गया जब राज्य परिवहन की बस का शुभारंभ कोटाला गांव में पारंपरिक पूजा अर्चना से किया गया। स्वैच्छिक कार्रवाई से समस्या का निदान हुआ और भारत निर्माण सेवक की जीत। మా ఊర్లో బస్సు సౌకర్యం లేక ప్రజలంతా చాలా ఇబ్బందులు పడతా ఉన్నారు. స్కూల్ పిల్లకాయలకు కానీ అదేవిధంగా కాలేజీ స్టూడెంట్స్ కానీ ప్రతి ఒక్కరికి కానీ పోయేదానికి మన కాలేజీలకు వెళ్ళడానికి కానీ వెజిటబుల్స్ తీసుకోవడానికి కానీ గ్రామంలో ప్రజలంతా చాలా ఇబ్బందులు పడ్డారు. బస్ సౌకర్యం తిరుపతి డిపో మేనేజర్ గారికి ఎంపీ దగ్గరికి 3-4 పర్యాయములు మా గ్రామానికి బస్ సౌకర్యం కావాలనేసి తిరిగి మాట్లాడమైంది. వాళ్ళు మా వినతి పత్రాలన్నీ కూడా ఆలకించిన తర్వాత మా గ్రామానికి బస్ సౌకర్యం కల్పించారు. ఇప్పుడు మేము చాలా హ్యాపీగా ఉన్నాం. इस गांव में बीएनबी सेवकों को अक्सर लोगों की सहायता करते देखा जा सकता है। हमारा अगला पड़ाव था पांडुरंगाबारी पल्ली। लगभग पूरा गांव ही हमारी अगुवाई के लिए मौजूद था। मैं इस शक्ति संचार को देखकर अचंभित था।
पांडुरंगा वारीपल्ली एक छोटा लेकिन खूबसूरत गांव है जहां लगभग 50 परिवार रहते हैं। हर एक बीएनबी सेवक वृक्षारोपण के बाद 7-8 पौधों की देखभाल करता है। ఆల్రెడీ మేము ముందే ఇలా ప్లాన్ చేసుకున్నాము పర్యావరణ పరిరక్షణ కిందన మేము ఇలా చేసుకోవాలి, చెట్లు తెచ్చుకోవాలి, ఇలా నాటుకోవాలి అని మేము ముందే ఐడియా ఉంది. బట్ భారత్ నిర్మాణ వాలంటీర్స్ అయిన తర్వాత సో ఇలా చేసుకుందామని చెప్పని ఒక కమిటీ లాగా అందరూ చేరి మనము इस गांव का एक बड़ा अभियान सैनिटेशन का है। बीएनबी महिला सेवक डी सरस्वती ने सैनिटेशन का संदेश फैलाने का बीड़ा उठाया है। पांडुरंगा वारीपल्ली में बीएनबी सदस्यों, विशेषकर महिलाओं, दलितों और जनजातियों के लिए सार्वजनिक सुविधाओं में बेहतर पहुंच और सरकारी कार्यक्रमों की पहुंच में सुधार लाने के लिए अथक प्रयास किए जा रहे हैं। Now I think 100% the toilets are being used, and I think nowhere surrounding the village also we are keeping it very clean. See that dirt is not being done like earlier. Every people realized and they are using their own toilets, and 100% sanitation we have made. शाम के साए गहराने लगे हैं। भोर में जब सूरज की पहली किरण फूटेगी तो एक नया सवेरा कहलाएगा। सदियों से समय अपने रूप को बदलता आ रहा है और मानव अपने सामाजिक परिवेश में बदलाव को जनहित, सुरक्षा और संरक्षा के लिए अंगीकार करता आ रहा है। भारत निर्माण स्वयंसेवी समूह का जज्बा, उत्साह, उसकी एकता और प्रण उसी चिर प्रतीक्षित बदलाव के संकेत हैं। ये सामूहिक शक्ति न केवल हर एक गांव वासी के जीवन को बदलेगी, बल्कि ग्रामीण विकास को नई गति प्रदान करके गांवों, राज्यों और देश को प्रगति के नए सोपानों पर ला विश्व में तरक्की और खुशहाली के नए कीर्तिमान स्थापित करेगी। हमने आपको अपने बेटे की खुशी के लिए स्वीकार किया।